લોકસભાની ચૂંટણી લઈને સાયબર ક્રાઇમ દ્વારા સોશિયલ મીડિયા પર મોનિટરિંગ કરવામાં આવી રહ્યું છે જેમાં ધાર્મિક લાગણી દુભાય અથવા કાયદો વ્યવસ્થાની સ્થિતિ કથળે એ પ્રકારની પ્રવૃત્તિઓ પર નજર રાખવામાં આવી રહી છે ત્યારે કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રીનો જાહેર સભા નો વિડીયો એડિટ કરી વાયરલ કરનાર બે આરોપીની ની સાયબર ક્રાઇમે ધરપકડ કરી છે જેમાંથી એક આરોપી કોંગ્રેસના નેતાનો પીએ છે જ્યારે બીજો આરોપી આમ આદમી પાર્ટીનો કાર્યકર્તા છે બંને આરોપીની ધરપકડ કરી સાયબર મે વધુ તપાસ હાથ ધરી છે પોલીસે 5 દિવસના રીમાન્ડની માગ સાથે બનનેને મેટ્રો કોર્ટમાં રજુ કરાતા કોર્ટે બનને 3 દિવસના રીમાન્ડ પર મોકલ્યા હતા એક રિપોર્ટ ગુજરાત ગીતા ન્યૂઝ અમદાવાદ શહેર अहमदाबाद सिटी साइबर क्राइम ब्रांच अपने सोशल मीडिया सेल के अंदर सर्वेलेंस के दौरान एक वीडियो वायरल हो रहा था जिसके आगे की तपास करते हुए ये पता चला कि दो फेसबुक प्रोफाइल होल्डर मेनली एक सतीश बंसोला करके हैं और एक राकेश बारिया करके हैं उन्होंने फेसबुक प्रोफाइल से माननीय केंद्रीय मंत्री मंत्री का जो सभा का वीडियो है उसे एडिट करके एडिटेड वीडियो अपने सोशल मीडिया हैंडल के थ्रू पोस्ट किया और उसे वायरल किया है उसके अनुसंधान साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन में काल, काल एक एफ आई आर नोधाई है वन फिफ्टी थ्री वन ए फाइव जीरो फाइव फोर सिक्सटी नाइन वन सेवेंटी वन जी और आई एक्ट के हेतर ये फरियाद नोधाई है और ये दो आरोपी की धरपकड़ करने में आई है कंटेंट क्या है वीडियो में और दोनों आरोपियों की प्रोफाइल क्या है प्राथमिक तपास के दरमियान ये पता चला कि दोनों राजकीय आगेवान हैं और आगे की उसमें जांच चालू है वीडियो का कंटेंट जो सभा में आरक्षण के बारे में केंद्रीय गृह मंत्री जी का जो निवेदन था उसको एडिट किया गया है उसको तोड़ मरोड़ के जोड़ के ओरिजिनल वीडियो से छेड़खानी करके एक एडिटेड वीडियो इन्होंने अपलोड किया है अपने फेसबुक प्रोफाइल पर वीडियो फेक है वो कैसे पता चला और उसको लेकर ज्यादा जांच क्या क्या प्राथमिक तपास में ये वीडियो हमें मिला है कि ये फेक है और ओरिजिनल वीडियो भी आ, मिला है और सोशल मीडिया के माध्यम से भी ओरिजिनल वीडियो पोस्ट भी करने में आया है और इनका एडिटेड वीडियो भी हमें मिला है और इसे आगे हम एफ में भेजने वाले हैं इनके मोबाइल फोन एफ एस एल जांच में भेजने वाले हैं ताकि इसमें आगे ये वीडियो कहाँ से जनरेट हुआ और कितना में सर्कुलेट हुआ है उसके बारे में हम खराइ कर सकते ये कौन से कौन दिल्ली से जुड़े हुए हैं वो पता चला है मैम कौन से राजकीय अभी हमारी उसमें जा रही है और कितनी गई है इसमें एक दिल्ली पुलिस में एक एफ आई है और आगे की तरफ कि आज अहमदाबाद सिटी में नई गई